अरे बाप रे, ये लड़की इतना गंदा काम करेगी, मुझे यकीन नहीं हो रहा है। दरअसल दोस्तों, कल ये लड़की अपने गांव के पड़ोसन की शादी में जाने वाली है, लेकिन तभी इसके दोस्त का फोन आता है और वो बोलती है, अरे चुटकी सुनना, मुझे अभी अभी पता चला है कि कल उस गांव वाले शादी में लड़कियों के बीच एक फैशन कंपटीशन रखा है, जिसमें सभी लड़कियों को अपने अपने घर से सबसे यूनिक स्टाइलिश कपड़े पहनकर आना है, और जो सबसे यूनिक कपड़े पहनकर इस कंपटीशन को जीत जाती है, उसे दूल्हे की तरफ से एक न्यू लॉन्च आईफोन 16 13 सारा मोबाइल दिया जाएगा। ये सब सुनकर ये लड़की जल्दी से फोन कट कर देती है और अपने खुरापाती दिमाग से खतरनाक ड्रेस बनाने लग जाती है। पर क्या दोस्तों, ये लड़की शादी में सभी लड़कियों को टक्कर देकर आईफोन जीत पाएगी? वो देखने से पहले बेटा तू बहुत परेशान रहता है, फिक्र मत कर, मैंने आज सुन ली तेरी पुकार, मैं तेरी सारी समस्या को दूर कर दूंगा। बस तू मेरे लिए वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दे। दोस्तों, लाइफ में लड़की सबसे अजीब कीप कपड़े पहनकर आईफोन जीत जाए।